मल्टी किचन पुणे में आज हम बना रहे हैं फीवर कोल्ड कफ के लिए स्पेशल दूध लिया है 1 कप। इसमें 2 टीस्पून प्योर वाली हल्दी ऐड की है और इसे हम उबालेंगे 5 मिनट कंटिन्यूसली हिलाते हुए। 5 मिनट तक हमने इसे उबालना है। उबालने के बाद ये रिड्यूस हो जाता है 5 मिनट बाद, फिर फ्लेम को ऑफ कर देना है और छन्नी से हम छान लेंगे ग्लास में ये दूध। और ये फीवर के लिए बहुत ही असरदार दूध है, ये होम रेमेडी है, आप ज़रूर ये आजमा सकते हैं। ज़रूर ये ट्राई कीजिए। मल्टी किचन पुणे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कॉल को क्लिक कीजिए और मल्टी किचन पुणे चैनल की रेसिपी देखते रहिए।